बार्स देखो माशाल्लाह जी माशा। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो दोस्तों? शामी अपडेट में पेश करना पाया ऐ तुम बाहू भी चेक कर सकने हो। माशाल्लाह शैटरिंग जी है ना वो ऑलरेडी लाई छोड़ी ने आईलैंड में पेश कर रहा वहाँ। तो बाकी आ देखो माशाल्लाह जी माशाल्लाह पर्दी ना इंतहाई तेज़ी नाल कम जारी है सारी है, इंतहाई तेज़ी नाल कम जारी है सारी है। गो जड़ी है ना लाने पे ते नाल ही जड़ा ना कुल्फियाँ शुल्फियाँ खाने पे। सारे वालों तो मैं शिकत चौधरी से हमारे यूट्यूब चैनल तक बिलाऊ नाल ही टीवी लो दोस्तों हमारे भैनों तो प्रभु मैं हाजिर खिदमत रठो आ रहा हाँ ब्रिज ने बिल्कुल थले तो जनाब अली मकाम अपडेट ये है कि शटरिंग बिल्कुल लास्ट स्टेज पर है। चेक करो मच्छर तुसें तसीरी आने जरा मोबाइल ने अगे आ रहा है। बाकी शाम नाम नाजर है चेक करो जी। ड्रोन फ्लाई करी गिंदा ऑलरेडी मैं है पहले ड्रोन फ्लाई करा फिर इंट्रो शुरू कर ले सा इंशाअल्लाह। बेड़ियाँ जड़ियाँ जानियां पियाँ रार पार दो बड़ियाँ स्पीडा ना पानी मंगला डैम ना इतना स्पीड ना चढ़ रहा है यानी बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा जी जनाब अली मकाम बहुत ज़्यादा। तो बेड़ियाँ रार पार दो सैड नाल तड़ो तड़ जानियां पियाँ। बाकी यार सीन तो सामने में बस बेड़ियाँ ने जड़ा ना 15 मई तक जड़ा जुगाड़ लाने लाई गिनन बाद विच ख़त्म शुदा। तो बाकी जनाब उधर भी जाला शाला बनने पे इधर भी कम इंतहाई तेज़ी नाल जारी हो सारी है। बाकी इधर गर्द वार्स देखो माशाल्लाह जी माशाल्लाह क्या बात है जी क्या बात है माशाल्लाह वाह जी वाह माशाल्लाह जी माशाल्लाह। बाकी चलो अल्लाह खैर कर सी ड्रोन फुटेज तक वो लाइक शेयर लाजमी करियो लो कमेंट करियो लो। कोई पानी दा जग माया जेड़े तू यार रखे उन्हें लेना तेनू ठग माया। दुनिया दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी ओ ए बेदर्दा दी बस्ती इत पैसे दी सब मस्ती इत पैसा सब दा मुर्शद है पर इज्जत यारो सस्ती। इत हर शै लोको कीमती है ईमान दी कीमत कोई ना रही। इत कोठियां कारां आ गईयां इंसान दी कीमत कोई ना रही। सारी जिंदगी घाटे खा खा के असा सज्जन यार बनाए सन हर दुख दे विच मेरे कम आसन इससे वास्ते प्यार वधाए सन। आसियन बगार ते छाते बासा इससे वास्ते बूटे लाए सन खुली अख ते यार मैं वेखिया मेरे लगदे यार पराए सन। दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी। कोई ऐसा मैनू देस वखा जिथे खालिस होवे हर रिश्ता जिथे दिल दे प्यारे यार मिलन जिथे साथी सजन हलाल मिलन जिथे एक हसे ते सारे हसन जिथे सीने लाके सीने मिलन जिथे मुश्किल वेले साथ चलन जिथे प्यार दे सजना फुल खिलन।
चो चुप चुप कर दे वार वेखे दिन सारा साडे नाल फिर दे राती गैरां दे असां नाल वेखे ओ कसम खुदा दी कोई दो चार नहीं एहो जसप असां कई हजार वेखे इत्थे कोई किसे दा नहीं यारा इत्थे पैसा सबनू है प्यारा ए मतलब दे याराने ने इत्थे अपने भी बेगाने दुनिया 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 मतलब दी दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब दी दुनिया मतलब कां बह गया बारी ते जिस विच लालच होवे लानते हो जइयारी ते रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह बलगल मौला बिकमालिही बलगल मौला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही हसन जन्नी ओ खिसालिही हसन जन्नी ओ खिसालिही सल्लो अलैहि व आलिही जिसे चाहा बुला लिया जिसे चाहा बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया ये बड़े हराम के फैसले ये बड़े हराम के फैसले ये बड़े नसीब की बात है बना गल मौला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही हसन जन्नी ओ खिसालिही सल्लो अलैहि सल्लो अलैहि व आलिही सल्लो अलैहि व आलिही वो कमाल हुस्ने हुजूर है के गुमान नक्श जहां नहीं यही फूल खार से दूर है यही शम्मा है के धुआं नहीं बलगल मौला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही चमक तुझसे बात
कभी गौस ख्वाजा के नामों से उलझे, दरूदों से उलझे, सलामों से उलझे, सहीहुल अकीदा इमामों से उलझे, तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे, तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे के चिट्टी चादर ए बुमला वाली दाग न लावी जणिया हशर दयाड़े फेर न आखी हाय रब्बा की बने ते काली लोई ए बुमला वाली सीड़ गया कोई दर्जी दिल दा महरम सानू कोई ना मिलिया इत्थे जो मिलिया सो गर्जी। अपने पीर के लिए हाथ उठाएंगे सारे, कहेंगे कि मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा, मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा, ऊंचे दे संग लाई सदके जा इना ऊंचे तू जिन ने अनान निभाई। भाई पाया दे दर्दी हो दे, भाई पाया दिया बाबा, बाप सिरा दे ताज मोहम्मद माँ वठटिया चा। अपने बाप के लिए मैं ये शेर पढ़ता हूँ। हजूर मैं किधर जाना होता है ना, अबू 10 छोड़ देना, कह रहे बेटा इतने चले माँ बाप की शान में शेर पढ़ूंगा तो मैं अबू को कहता हूँ, हो मेरे हाथ कटोरा दुध दा मेरा पीर दिलों दिया, बुझदा शाना वाले आ पीरा हो, पीरा हो, पीरा हो, मेरी दाजी दे गल विच तलिया मैं ता पीर मनावर चलिया शाना वाले आ पीरा हो, पीरा हो ते जातां दा तू मान करी ना, सब भुलेखे बुले वर्गे कंजरां दे घर सौदे ढोंदे वेखे, ते मिट्टी दा तू ए मिट्टी खोना कादी बल्ले बल्ले, अज मिट्टी दे उत्ते बंदिया ते कल मिट्टी दे। और माँ बाप के बारे में आखिरी शेर है, माँ बाप के बारे में मियाँ सब कहते हैं कि पाक मोहम्मद ने फरमाया तुसी कर लो खिदमत मां दी, जिसने काबा तकना होवे ओ तक ले सूरत मां दी, ते उच्चियां लम्मियां लाल खजूरां और दूर जिना दियां छावां, हर एक चीज बाजारों लभदी पर नहीं लभदियां ने मां। और बातों की बातें खत्म है, मियाँ साहब ये भी फरमा गए कि बेअदबी जिन कीती मां दी उदे कख नहीं रहना पल्ले, कि बेअदबी बेअदब बंदा कभी कामयाब नहीं हो सकता। बच्चों अपने माँ बाप से नसीहतें सुना करो, बातें माशाल्लाह बड़ी अच्छी करते हो, बच्चों से भी रौनक है। मेरे हजूर का फरमान है मस्जिद में बच्चे आने चाहिए, ये छोटी छोटी बातें करते हैं, कोई बात इन पे बुरा ना मनाया करें। माँ बाप का अदब करने वाला बच्चा ही अफसर बनेगा। तो जिन्हें माँ की बेअदबी की थी वो इस टाइम बाहर ही चादर लेके किधरे बैठे हो सी बेचारा अपने दुखा च, अल्लाह की कसम खा रहा हूं। मियाँ सब कह गए हैं कि बेअदबी जिन कीती मां दी उदे कख नहीं रहना पल्ले,
के रब ने जन्नत रख छड़िया मां दे पैर थले ते मां मरे कर पे के मुकदे ओ प्यो मरे कर वेला शाला मरन नवीर किसे दे उजड़ जांदा जमेला। एक कलाम मेरे जहन में आ रहा है, इख्तिताम हो चुका है, इख्तिताम बात का हो चुका है। ये भी सुन ले, गुजरात के काफ कखां दियां कुलियां रहन खलियां, इनका पसंदीदा है। ए चूनेदार हवेलियां टह जानियां ने पर वेले उखड़े सुखड़े सजना लंघ जांदे ओ गल्लां याद सजना दियां रहिंदियां ने ओ जदों मौत न माणी पांदी फेरा क्यों हुंदा फिर मेहंदियां हत्थां ते लगियां रह जांदियां ने वारस मियां मां प्यो तू याद आवे जदू सिर मुसीबतां पैंदियां ने कबर जिसमें सबने जाना है, अल्लाह दी कसम कबर में सबने जाना है। तो शायर कहता है असा सुनिया पिया दे देश अंदर कुछ एहो जियां मिलनियां यारियां ने एक कोठड़ी तेनू मिलनियां रहन खातिर जिदे ना बूए ते ना बारियां ने ओ जेड़े कहंदे सी नाल मरांगे तेरे अजे ओना भी बारियां मारियां ने ओ मोहम्मद बूटिया झूठा ही जग सारा अल्लाह नबी दियां सच्चियां यारियां ने ते लै सजना हवाले रब दे मेले नी 4 दिनां दे उस दिन ईद